सामुद्रिक बात्या यास्र प्रभाव में ढेंकानाल जिलार विभिन्न स्थान में लगी रही लगातार वर्षा और पवन। सकाल समय बात्या स्थलभाग में प्रवेश करने पर आरंभ हो जाता लगातार वर्षा। ढेंकानाल जिले में बात्यार सीधासख प्रभाव पड़ नथिले विभिन्न स्थान में वर्षा पवन लगातार जारी रही। जिला अंतर्गत कामाख्यानगर ब्लॉक बुढ़ीबिली ग्रामटी ब्राह्मणी नदी कूल अवस्थित होइथिबारु पवन बेग अधिक अनुभूत होइथिबार जणा जाइछि। परजंग ब्लॉक सांदा ग्राम में पवन सह प्रबल वर्षा होइथिबार सूचना आसी। सेपरी गंदिया ब्लॉक विभिन्न स्थान मानक क्षीण भाव में पवन बही लगातार वर्षा जारी रही। समग्र ढेंकानाल में वर्षा लगी रही बेले पवन प्रभाव में अनेक स्थान में गछ उबुड़ी पड़े देखा जाइछि। तेबे प्रशासनिक स्तर में नदी कूलवर्ती अंचल और तलिया स्थान में थिबा लोक मानकु सुरक्षित आश्रयस्थल को स्थानांतर करा जाइथिला। बात्या आश्रयस्थल में रही लोक मानक पई प्रशासन तरफ रंधा खाद्य सह समस्त आनुषंगिक व्यवस्था करा जाइछि। तेबे महामारी संक्रमण परिस्थिति में कटकणार नियम लागू होइथिबारु बात्या आश्रयस्थल में मास्क व्यवहार सहित किपरि भाव में सामाजिक दूरता नियम पालन करिहेब से दिगरे गुरुत्व प्रदान करथिले अधिकारी। ढेंकानालरू रंजित बेहरा रिपोर्ट, आवाज मीडिया। Please subscribe Awaj Media on YouTube and press the bell icon.